तो भाई ये है साउंड बार जो गोवो 900। और ये एक मिनट, ये वूफर कौन सा है? ये जेब्रॉनिक्स का वूफर लगा रखा है भाई इसमें। तो भाई इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये पीछे वाइड वाला तो ऐसे लग जाता है। तो क्या इसमें बेस भी अच्छी आएगी, चेक कर लेते हैं। तो भाई ये दोनों को साथ में बजा तो दिया, लेकिन ट्यूनिंग मैच नहीं हो रही। तो हर चीज अपने प्रोडक्ट के साथ ही बढ़िया काम करती है। तो भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो।